हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चैनल सेट कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो की पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना है। बहुत सिंपल स्टेप है जो आपको देखनी है, फॉलो करनी है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंजेस सेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ऑन करना है। सेटिंग ऑन करने के बाद में यहाँ से आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड का। आपको साउंड पे क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन रिंगटोन का। नोटिफिकेशन रिंगटोन पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको काफ़ी सारी रिंगटोन देखने को मिल जाती है, जो भी आप यहाँ सेट करना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग इस तरह से सेट कर सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।